अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद इकबाल और आपको खुशामदीद कहता हूं परफेक्ट क्योर उर्दू में। और उन तमाम दोस्तों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूं जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, जो वीडियो को शेयर करते हैं, लाइक करते हैं। और उन दोस्तों से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सकें। आज भी एक नई रेमेडी लेकर आपके लिए हाज़िर हुए हैं मौसम की मुनासबत के साथ कि आगे आगे अब फॉग और स्मॉग दोनों आने वाले हैं और इस मौसम के अंदर अगर बारिशें ना हों तो खुश्क खांसी लग जाती है। तो इस खुश्क खांसी से निजात हासिल करने के लिए नहायत ही सादा सी और मुजरब सी रेमेडी लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है ये मैं आपको बता देता हूँ। हमारे पास जो सबसे पहली चीज़ मौजूद है ये है जी मक्खन। ये ताज़ा निकाला हुआ मक्खन है। और ये दूसरी चीज़ जो है बादाम की गिरियाँ। तीसरी चीज़ जो है खालिस शहद। मक्खन, बादाम की गिरियाँ और खालिस शहद, इन तीन चीज़ों की मदद से आज की रेमेडी हम बनाएंगे। इस रेमेडी को आपने बनाना कैसे है उसकी तरफ चलते हैं। आपने करना ये है, आपने बादाम को इन बादामों को आप इनमें से 7 बादाम के दाने लेंगे। 7 बादाम के दाने लेकर इनको आप ग्राइंड कर लें, इसका पाउडर बना लें। 7 बादाम के दानों का पाउडर हम बनाएंगे। ये देखिए जी, ये पाउडर तैयार है। 7 बादाम के दानों का पाउडर हमने तैयार कर लिया। अब हमने लेना है मक्खन 1 से 1.5 चम्मच, जो खाने वाला चम्मच होता है। 1 चम्मच आप तकरीबन ले लें 12 से 15 ग्राम। आप ये ले लें मक्खन, 12 से 15 ग्राम आप मक्खन ले लें। और 15 ग्राम ले लें। आप उसके अंदर डालेंगे ये 7 दाने जो हमने बादाम के ग्राइंड करके पीस के रखे हैं। इस पाउडर के जो ये पाउडर है ये आप इस 15 ग्राम मक्खन के अंदर ऐड कर देंगे। ये मैं इसमें ऐड कर देता हूँ। और तीसरी चीज़ इसमें हम जो ऐड करने वाले हैं ये है जी शहद। शहद इसके अंदर हम तकरीबन 1 बड़ा चम्मच जो है वो ऐड करेंगे। ये छोटा चम्मच है तो इसमें मैं तकरीबन 1.5 चम्मच डालूँगा। तो ये जनाब तीनों चीज़ें इस तरह हमने ऐड करनी है कि हमने 15 ग्राम मक्खन लेना है, 7 दाने उसके अंदर हमने ऐड करना है पीस कर बादाम के पाउडर के। 7 दानों को हमने पाउडर किया और उसको हमने इसमें ऐड कर दिया। और उसके अंदर हमने 1 खाने वाला चम्मच या 2 जो टीस्पून है वो चम्मच हमने शहद के ऐड करने हैं और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैं आपके सामने इसको मिक्स कर रहा हूँ और एक ये बेहतरीन सा और बेहतरीन जायके वाला पेस्ट तैयार हो जाएगा। ये जनाब हमने इसके अंदर ऐड किया है मक्खन, बादाम का पाउडर और शहद। ले जी, ये जब हमने बना लिया, इस तरह की एक पेस्ट बन गई, तो आपने इसे आपने चाटना है। जब आपको ज़रूरत महसूस हो, खुश्क खांसी महसूस हो, आपसे थोड़ा थोड़ा करके चाटते रहेंगे वक्फे वक्फे से। तो इसके 1 दिन के ही इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला आपकी जो खुश्क खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आज की ये रेमेडी आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेमेडी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।